अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू जी। तो दोस्तों आज मैं एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है ना दोस्तों, ये टेपेक चैन के ऊपर है। दोस्तों ये हमारे पास जो है ना यूनिक मोटरसाइकिल आया हुआ है चाइना का, और ये देखिए इसकी टेपेक चैन बिल्कुल ख़त्म हो गई है। ये मैंने मोटरसाइकिल खोल लिया है और इसका मसला ये था दोस्तों, ये रूलर रबर जो है ना ये पहले ये ख़त्म हुआ है। ये आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ख़त्म हो गया है। इसकी वजह ये थी एल, इस मोटरसाइकिल के अंदर जो है ना ये एल खत्म हुआ है, उसकी वजह से जो है ना ये रबर खत्म हुआ है। और उसके बाद ये कैमेट चेन बिल्कुल आवाज़ कर दी है, ये बिल्कुल ख़त्म हो गया है। और मैं इसको नहीं जानता हूँ, आइए मेरे साथ और मैं आपको दिखाता हूँ कि कैमेट चेन डालने का तरीका। हमारे साथ जुड़े रहिए। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर, लाइक भी कर दें। वीडियो सेकेंड नहीं करनी, मुकम्मल देखनी है दोस्तों। ये देखें दोस्तों, ये मैंने इसका जो है ना मैग्नेट टापा और प्लेट खोल लिया है, और मैं इसको गरारी को निकालूंगा बाहर। और बाहर निकालने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ इसकी जो है ना ये कैमेट चैन की हालत, कि इसकी हालत क्या हो गई है, क्योंकि ये बिल्कुल ख़त्म हो गई है। इतना आवाज़ कर रही थी काफ़ी ज़्यादा। देखते हैं क्या वजह थी इसकी, क्या इसके रूलर ख़त्म है या इसकी कैमेट चैन ख़त्म है। दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ सारा कुछ। ये देखें दोस्तों, ये रूलर रबर जो है ना ये बिल्कुल ख़त्म हो गया है। इस वजह से जो है ना ये टेमेक चैन ने आवाज़ की है। ये रबड़ की वजह ये थी कि इसके अंदर जो है ना एल ख़त्म हुआ है इंजन के अंदर, उस वजह से जो है ना ये टेमेक चैन ख़त्म हुई है, रूलर रबर भी ख़त्म हो गया है। और ये देखें करोन लिफान की मैंने ले लिया है टेमेक चैन और रबड़। अब मैं इसको फिट करने वाला हूँ। दोस्तों मेरे साथ जुड़े रहिए। ये देखें दोस्तों, इस तरीके से मैं इसको फिट करूँगा। बहुत ही आसान तरीका है इसकी फिटिंग का, आप देख सकते हैं। इस तरीके से मैं इसको फिट करने वाला हूँ। और ये देखें दोस्तों, ये मोटरसाइकिल बहुत गर्म है इस वक्त, इसलिए जो है ना ये मैं इसको देख के आसान तरीके से फिट करूँगा, क्योंकि ये हाथ लगाने से जलने लगे हैं हाथ। ये आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा गर्म है, तो इसलिए जो है ना थोड़ा मसला कर रहा है। ये देखें मैंने लगा दिया है इसका रूलर रबर का ये बोल्ट, और 10 नंबर की टी से मैंने इसको टाइट भी कर दिया है। और उसके बाद जो है ना इसकी टेमेक चैन निकालेंगे बाहर। ये देखें दोस्तों, ये आम सी तार है, मैं इससे जो है ना इसकी टेमेक चैन बाहर निकालूँगा। और ये देखें दोस्तों, ये मैंने तार अंदर इसके डाल दी है, और ये देखें बहुत ही आसानी से टेमेक चैन इसकी जो है ना बाहर निकल आई है। सिलेंडर से होते हुए हेड से निकाल लिया मैंने, और मैं इसको फिट करने वाला हूं दोस्तों। ये देखें दोस्तों, ये मैंने टेमेक चैन इसकी सेट कर दी है, और इसका मैं छोटा रबड़ लगाऊंगा, और उसके बाद इसकी प्लेट को समत बोन वगैरह लगा के फिट करूंगा। और ये देखें दोस्तों, ये मैंने टेंशनल रॉड लगा दिया है, और इसका स्प्रिंग जो है ना लगा के इसका 14 नंबर का बोल्ट जो है ना मैं टाइट करूँगा। टाइट करने के बाद इसकी मैं प्लेट फिट करूँगा, और उसकी टाइमिंग भी आपको दिखाऊँगा कि इस तरीके से इसकी टाइमिंग सेट करते हैं। मैं सारी तफसील आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तों, हमारे साथ रहिए। और ये देखें दोस्तों, ये मैंने इसके जो है ना साफ़ भी कर लिया है। साफ़ करने के बाद अब मैं इसको समर बोन वगैरह लगाऊंगा। उसको लगाने के बाद जो है ना मैं इसको फिट करूंगा। ये देखें दोस्तों, ये सिलिकॉन मैं इसकी लगा रहा हूँ, समर बोन सिलिकॉन, और इसको लगाने के बाद मैं फ़िट करने वाला हूँ। फिट करके मैं आपको इसकी टैमेक भी दिखाता हूँ कि किस तरीके से इसकी टैमेक सेट होती है। ये देखें दोस्तों, ये 2 बोल्ट हैं इसके, ये मैं टाइट करूँगा पेचकस की मदद से। ये देखें दोस्तों, ये मैंने टाइट कर दिए हैं, और इसके बाद जो है ना
मैं इसका मैग्नेट लगाऊंगा। मैग्नेट लगाने के बाद इसकी टाइमिंग सेट करूंगा। ये दोस्तों हमारे बोल्ट जो हैं टाइट हो गए हैं। अब मैग्नेट की बारी है। ये देखें मैंने मैग्नेट भी लगा दिया है। मैग्नेट लगाने के बाद अब मैं इसकी टाइमिंग सेट करने वाला हूँ। ये देखें मैंने मैग्नेट लगा दिया है और इसको टॉप पे लगा के इसकी टाइमिंग सेट करूँगा। ये देखें दोस्तों, ये मैं इसकी गरारी लगा के टाइमिंग फिट करने वाला हूँ। और ये हमारी गरारी लग गई है और मैं इसकी टाइमिंग चेक करूँगा। और ये आप देख सकते हैं एक तंता जो है ना इसको आउट है और इसको मज़ीद मैं सेट करके लगाऊंगा और इसकी टाइमिंग चेक करूँगा। और ये देखें दोस्तों, ये बिल्कुल इसकी टाइमिंग जो है ना बिल्कुल सही हो गई है। अब इसके बोल्ट लगाऊंगा। ये 9 नंबर के बोल्ट हैं, ये मैं सारे टाइट करूँगा। ये तीनों बोल्ट मैं इसके आहिस्ता से टाइट करूँगा। टाइट करने के बाद इसकी टिक्की लगाऊँगा और उसके बाद मैं आपको जो है ना इसको स्टार्ट करके मोटरसाइकिल को स्टार्ट करके दिखाऊंगा कि इसकी आवाज़ पहले से कितना बेहतर हो गई है। बिल्कुल सही आवाज़ हो गई होगी। ये देखें दोस्तों, ये बराबर इसको टाइट करना है। टाइट करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ, इसकी आवाज़ भी सुनाता हूँ। अब जो है ना ये मैग्नेट का जो है ना नट टाइट करूँगा। और ये देखें मेरा मैग्नेट का जो नट है जो ना है ना ये टाइट हो गया है। अब इसकी गोल्ड टिक्की लगाएंगे और गोल्ड टिक्की लगाने के बाद इसको स्टार्ट करेगा। स्टार्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ कि आवाज़ भी इसकी कितना सही हो गई है। बिल्कुल